आप सभी साथियों को नमस्कार। और आप लोगों के लिए देखिए मैं कितना मेहनत कर रहा हूँ, बाहर जो है आकर के वीडियो बना के डाल रहा हूँ। और ये चाहता हूँ कि किसी भी तरीके से आप लोगों का सिलेक्शन हो। और मैंने इंग्लिश का मैटर देके किसी तरीके से जुगाड़ करके निकाला है और ये आप लोगों के बीच में डाल रहा हूँ। और हिंदी का मैटर यदि मिल जाता है किसी तरीके से तो आप लोगों को मिल जाएगा, आप लोग इस पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। धन्यवाद। हिंदी तो बहुत ही इजी आया था। इंग्लिश आप लोग जैसा कि देख सकते हैं, आज का मैटर हिंदी और इंग्लिश दोनों भी बहुत ही इजी आया था। और आप लोग बाहर की आवाज़ भी सुन रहे होंगे, रश में हूँ, काफ़ी भीड़ में हूँ। आप लोग स्क्रीनशॉट ले करके आप लोग टाइप कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। हिंदी का मैटर जैसे मिलता है। धन्यवाद। डाल दूँगा।